दोस्तों, जो कंटेनर शिप कई कई हजार कंटेनर लेकर एक देश से दूसरे देश जाते हैं, उनको पुराना होने के बाद समंदर में ऐसे ही क्यों छोड़ दिया जाता है? और कुछ देशों में तो जानबूझकर इनको समुद्र में डुबा देते हैं। लेकिन क्यों? तो देखिए, जब कोई कार्गो शिप बिल्कुल पुराना हो जाता है और चलने लायक नहीं होता, तो उसके मेन पार्ट निकाल कर उसको समंदर के किनारे पर ही छोड़ देते हैं, क्योंकि एक शिप को तोड़ फोड़ कर कबाड़ में बदलना बहुत महंगा पड़ता है। वही कुछ विकसित देश तो इनको अपने समंदर के किनारों पर डुबा देते हैं, जिसके कुछ समय बाद समंदर के अंदर कुछ शानदार मरीन लाइफ पैदा होती है, जिसको देखने के लिए टूरिस्ट अलग अलग देशों से आते हैं, क्योंकि समंदर के अंदर डूबे हुए जहाज बहुत रहस्यमय लगते हैं और ये देश हर साल टूरिज्म से करोड़ों कमा लेते हैं।